नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो एक्सेल 90 कप सिरप का रिव्यू। एक्सेल 90 सिरप बहुत मशहूर है। ये मशहूर है अपने गुणों के कारण। सर्दी, खांसी, कॉमन कोल्ड, छींक आना, नाक बहना, गले में खराश, नाक बहना, आंखों से पानी आना, ड्राई कफ, वेट कफ आदि के इलाज की बेहतरीन कफ सिरप है। ये सर्दी खांसी की असरदार कफ सिरप है। ये 100 ml की बोतल में आता है। इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। फूटने की कोई रिस्क नहीं। ये लोगो देखिए यहाँ पे DWD का, और ये कैप पे भी ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल एक्सेल 90 कप सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 72 रुपीज़। देखते हैं ऐसे बढ़िया एक्सेल 90 कप सिरप का कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। इसमें डेक्स्ट्रोमिथार्फन, क्लोरफेनेरामाइन मैलेट और ग्वाइफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट है। डेक्स्ट्रोमिथार्फन कफ सप्रेसेंट है, गले में खराश से राहत तुरंत देता है। CPM एंटी एलर्जिक है। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये बढ़िया कंपोजिशन है। ड्राई कफ, वेट कफ, सर्दी, खांसी, गले में खराश से तुरंत राहत देता है। यह डॉक्टर के सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। ये सिरप बहुत टेस्टी है, फ्लेवर भी एक्सीलेंट है। इसे बच्चों से दूर रखिएगा, नहीं तो बच्चे पूरे के पूरे बोतल ख़त्म कर सकते हैं। ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसका साइड इफ़ेक्ट भी है, नाक में सूखापन, त्वचा पर चकत्ते और सिर दर्द। ये साइड इफ़ेक्ट्स कॉमन है। अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। ये सिर्फ सेफ है, इफेक्टिव है, सभी मेडिकल स्टोर्स में फ्रीली अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।